हेलो फ्रेंड्स, फिर से आपको स्वागत है मेरे एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में नोटिफिकेशन साउंड को कैसे बढ़ाओगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपके मोबाइल में कोई भी नोटिफिकेशन आता है और उसमें साउंड नहीं है, आपको समझ में नहीं आता है कि कब नोटिफिकेशन आया और क्या नोटिफिकेशन आया है, आपको समझ में नहीं आता है, तो फ्रेंड्स नोटिफिकेशन साउंड को कैसे बढ़ाना है उसका मैं पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा हर यूट्यूब वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आप अपने मोबाइल के सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। जैसे आप सेटिंग को ओपन करोगे फ्रेंड्स तो इस तरह का आपके सामने पेज आएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करोगे फ्रेंड तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन आपको ऑप्शन मिल जाता है और अगर नहीं मिलता है तो ऊपर में आपको सर्च बटन मिल जाता है, वहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। तो सिंपली फ्रेंड्स आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन को ढूंढ लेना है और उस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे फ्रेंड तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड से रिलेटेड। तो सिंपली आपको क्या करना है, अपना जो भी नोटिफिकेशन का साउंड है उससे आपको ज़्यादा कर देना है, यानी कि बढ़ा देना है। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन साउंड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सिंपली आपको इसे अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लेना है, जितना आप रखना चाहते हैं जितना साउंड। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से आपको बैक आ जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके मोबाइल में जितने भी नोटिफिकेशन आएगा उसका नोटिफिकेशन साउंड आएगा और आप समझ जाएंगे कि आपका कोई भी नोटिफिकेशन आया है, यानी कि आपको पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ में आ गया है कि कैसे आपको नोटिफिकेशन साउंड को बढ़ाना है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं आपके साथ ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।